तो ट्रिगू भाई, हम और आपके फैंस की एक डिमांड है कि हमें पुराना वाला ट्रिगर्ड इंसान वापस चाहिए। अच्छा, मैं कुछ भी बना लूं, कोई ना कोई इस दुनिया में बैठा है जो बोलेगा पहले वाली बात नहीं, वी वांट ओल्ड ट्रिगर्ड इंसान। हाँ, तब की जब आप शक्ल नहीं दिखाते थे, तब मजा आता था। मैं वैसे क्या हूँ, ज्यादा कुछ बदला नहीं है, पहले भी ढिंचैक पूजा थी, अब भी ढिंचैक पूजा थी। यार मेरे को पता नहीं था ढिंचैक पूजा पे वीडियो बनाने के लिए IIIT से ग्रेजुएशन लगती है।